अच्छा भाई, मुझे एक बात बताओ। हाँ भाई। ये जो रेप हो रहे उसके बारे में आप कुछ बोलना चाहोगे? हाँ भाई, बस एक ही बात बोलना चाहूंगा। दरिंदों का जमाना है मेरे भाई। अपनी बहन बेटियों को खाना बनाना नहीं, हथियार चलाना सिखाओ। बेटियों को मारते, बेटियां न पालते, बेटियों पे दूसरों की नजरें गंदी डालते, लड़कियां पटाके उनको बंदी बोलते हैं, और जो राजी ना हो उनको साले रंडी बोलते हैं। बापर रोज माँ पे ठोस हाथ जो उठाएगा, बेजुबान बोलने से पहले सीख जाएगा कि मर्द तब बनेगा जब तू औरतें दबाएगा। सोच के रही तो जल्दी देश डूब जाएगा।